हेलो फ्रेंड्स, मैं कैरोप्रैक्टर डॉक्टर प्रीति गुप्ता। कहाँ से आए हैं सर आप? अच्छा, सर को जो प्रॉब्लम है वो आप ऐसे भी देख सकते हैं, एक तरफ से ऐसे टेढ़ा दिखते हैं, यानी ये जो पोर्शन है इनका पेल्विस वो ऐसे निकला हुआ है, वो एक साइड से इस तरीके से है, इस तरीके से यही पोर्शन है इनका। यहाँ से हम आपको दिखाएंगे, खड़ा करके भी आप ऐसे भी देख सकते हैं। ये देखिएगा तो आपको बाहर की तरफ दिखेगा और ये देखिएगा तो ये अंदर की तरफ दिखेगा। हाँ, तो दूसरा दिन आपका दूसरा दिन ट्रीटमेंट कर रहे हैं इनका, लेकिन अभी मैंने आपसे पहले पेमेंट तो लिया नहीं था हम लोगों ने। जो भी है यहाँ डेली पेमेंट किया जाता है, डेली ट्रीटमेंट किसी के कोई दबाव नहीं, ये नहीं है कि आपका पेमेंट पहले से ले लिया गया हो कि अब आपको आना पड़े, ऐसा तो कोई बात है नहीं। स्वेच्छा से आ रहे हैं, कुछ तो आपको समझ में आया होगा कि ये ट्रीटमेंट क्या है नहीं है, तो आप अपनी खुशी से आ रहे हैं ना। तो खुशी से आ रहे हैं तो कहने का मेरा मतलब है कि आपको समझ में आ रहा है कि क्या हो रहा है, किस तरह से हो रहा है, किस फायदा हो रहा है। हाँ, थोड़ा बहुत हो रहा है ना। बस यही जो टाइम हमने आपसे मांगा है वो टाइम ट्रीटमेंट लीजिए, आप पूरी तरह से क्योर हो जाएंगे। ठीक है, ठीक है, ओके। लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए।